Hello guys, welcome back to another video. Today I'm to eat yummy fish. आज मेरे पास फिश के पीसेस और रोटी है, फ्राइड राइस विद सैलेड विद वाटर। और ये करके चेक करते हैं। वाह, बहुत ज़बरदस्त बन के एकदम मस्त सॉलिड। स्टार्ट करते हैं रोटी से। वाह, बहुत ज़बरदस्त बना था। वाह, मस्त ग्रेवी। हम्म वाह, हम्म बहुत ज़बरदस्त बन का पकड़ का मस्त सिंगल कांटे वाली मछलियाँ। वाह, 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 टेस्ट करते हैं। वाह, वाह, बासमती राइस। हम्म हम्म,
बहुत जबरदस्त उनका। वाह, बहुत जबरदस्त पक रहा, बहुत जबरदस्त। वाह, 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 ये पूछ इसके। वाह,
Wow.